आप में से कितने लोगों को बॉडी साइंस, बॉडी के पार्ट्स के बारे में जानकारी है? नहीं है, मैक्सिमम लोगों को नहीं है, मुझे भी नहीं थी। आजकल मैं वही वीडियो देखता हूँ जिसमें बॉडी साइंस, हार्ट, आमस है, लीवर, आइज, हेयर, मस्तिष्क, मैनी थिंग्स, और बहुत अच्छे ढंग से उसकी जानकारी ले रहा हूँ। 3 चीज़ें हमारी ज़िंदगी को, हमारे रोग को, हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती है, वो है वात, पित्त और कफ।